चलो अब बात करते हैं टेस्ट नंबर 19 की। इसमें करना क्या है, सबसे पहले इस टेस्ट में है क्या क्या, सोम है, इरिगेशन है और सॉइल है। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 9 की बात करें। 9 में आंसर हो जाएगा तुमको डी। इसमें कॉन्सेप्ट ये है, मैंने कुछ गलती किया था। गलती है कि पेनिट्रेशन टेस्ट और प्लेटलो टेस्ट, पेनिट्रेशन एंड प्लेटलो टेस्ट में लैब टेस्ट में आता है, बट ये फील्ड टेस्ट होता है। पहली चीज़, पेनिट्रेशन टेस्ट और प्लेटलो टेस्ट ये फील्ड टेस्ट होते हैं, और वेन सीयर ये फील्ड और लैब दोनों होता है। ठीक है, 10वां में क्वेश्चन क्या है कि इलाइट में ना फ्री स्वेलिंग 30 से लेकर 80% तक होगा। ठीक है, तो इसका सोल्यूशन देख लो फिर वो। तो इलाइट का स्वेलिंग अब 30 से 80% तक होगा। ठीक है, 11 में के कौन एक्सपेंसिव सॉइल को निकालने के लिए तीनों मेथड यूज़ करते हैं। ठीक है, 12वां का कौन से समझ में आ गया, 3 निकालते हैं। ठीक है, अब कंसिस्टेंसी लिमिट को हम अटरबर्ग लिमिट भी बोलते हैं, और ये फाइन ग्रेन सॉइल के लिए ही सिर्फ होता है। ठीक है, अटरबर्ग को हम कंसिस्टेंसी लिमिट बोलते हैं। ठीक है, और ये सिर्फ फाइन ग्रेन सॉइल के लिए होता है। ठीक है, अब 13वां में क्या, हाइड्रोमीटर टेस्ट मुझे लगता था ये सूचना डिटर्मिनेबिलिटी ऑफ लिक्विड दे रखा है। ठीक है, मुझे लगता सिर्फ सॉइल के लिए था, बट लिक्विड भी निकालते हैं। ठीक है, स्पेसिफिक लिक्विड का भी निकालते हैं, पहले गलती तुमने ये किया था। ठीक है, दूसरा बात, रीडिंग ऑन द स्टेम ऑफ द वाटर इंक्रीजेज फ्रॉम बॉटम टू टॉप। ठीक है, समझ में आ गया, रीडिंग फ्रॉम बॉटम टू टॉप, ये सही बात है, बॉटम से लेकर टॉप तक होता है। ठीक है, रीडिंग इसका होता है। ठीक है, टॉप टू बॉटम नहीं होता, मुझे लगता था टॉप टू बॉटम नहीं होता। दो गलती मैंने किया था, पहली चीज़ मैं सोचा लिक्विड के लिए नहीं होता, बट लिक्विड के लिए भी होता है। दूसरी चीज़ ये बॉटम टू टॉप होता है। ठीक है, टॉप टू बॉटम नहीं, हालांकि पानी आप ऊपर से निकालते हैं, बट रीडिंग कहाँ से आता है, बॉटम टू टॉप होता है। ठीक है, अब करेक्शन देख, डेट याद रख, मतलब डायलेटेंट और टेम्परेचर नॉर्मल पे देख। डायलेटेंट हमेशा निगेटिव होगा, टेम्परेचर अगर 27 से कम है तो निगेटिव होगा, और मेनिस्कस हमेशा पॉजिटिव होगा। ठीक है, फिर से बोला हूँ, डायलेटेंट हमेशा निगेटिव होगा, टेम्परेचर 27 से कम है तब निगेटिव होगा, मेनिस्कस हमेशा पॉजिटिव होगा। ठीक है, तो इसका कॉन्सेप्ट हो गया खत्म। ठीक है, आ जाओ क्वेश्चन नंबर 15 पे। 15 का क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसका आंसर होगा बी। सीविंग से पहले वॉशिंग करते हैं यूजिंग 2 ग्राम ऑफ सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट। ठीक है, सोडियम से पहले वॉशिंग करते हैं किसके, सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट की वजह से। ठीक है, सोडियम ज़्यादा रहेगा तो सोडियम का यूज़ करेंगे। ठीक है, क्योंकि सोडियम निकालना आसान है, कैल्शियम करेंगे तो उसमें फिर हार्डनेस बढ़ा देगा, इसलिए हम सोडियम यूज़ करते हैं। ठीक है, वॉशिंग के लिए सोडियम हेक्सा मेटा सब्स्टिट्यूट कर लो। ठीक है, अब 16वां यूनिफाइड सिस्टम पहली बात बहुत अच्छा सिस्टम होता है। ठीक है, यह देख तो मैंने बोला था ना, कंसिस्टेंसी इंडेक्स सिर्फ और सिर्फ फाइन ग्रेन सॉइल के लिए होता है। यूएससी यूनिफाइड क्लॉस अगर ये सी बैलेंस और प्लास्टिसिटी दोनों को यूज़ करता है। मतलब देख, मोस्टली जो ग्रेड्स, मतलब मोस्टली क्या है तो साइज के उस पर करते हैं, या फिर कंसिस्टेंसी इंडेक्स पे। इसमें क्या करते हैं, साइज एनालिसिस, साइज और प्लास्टिसिटी दोनों का यूज़ करते हैं। ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये ऑर्गेनिक के लिए भी यूज़ करते हैं, और इसको 15 ग्रुप में बांटते हैं। ठीक है, 15 ग्रुप में बांटते हैं, और ये आस्तों से ज़्यादा कॉन्वीनियंस है। 3 बातें बोली मैंने, पहली चीज़ साइज एनालिसिस और प्लास्टिसिटी दोनों को यूज़ करता है ये, हाथों से ज़्यादा कन्वीनियंट है, और सॉइल को 15 ग्रुप में बांटता है। ठीक है, ये सब चीज़ें काम की थी। ठीक है, अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, काओल नाइट के पूरा वो आ जाएगा। अब देखो, काओल नाइट होता है क्या, 1:1 क्ले मिक्सचर होता है। काओलाइनाइट 1:1 क्ले मिक्सचर होता है। ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। ठीक है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, बट इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। फिर से बोला, 1:1 क्ले मिक्सचर होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। ठीक है, चाइना क्ले प्यूरेस्ट काओलनाइट है, चाइना के लिए प्यूरेस्ट काओलनाइट है, क्ले काओलनाइट। ठीक है, चाइना के लिए प्यूरेस्ट क्लेनाइट है। ठीक है, फॉर्म बाई गिब्सटिक एंड सिलिका। ठीक है, गिब्साइट और सिलिका सीट का इमेज से बनता है, और इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड का यूज होता है। ठीक है, एल्काइल न्यूट्रल होता है, हाइड्रोजन का यूज होता है, किससे बनता है, गिब्साइट और सिलिका सीट से। ठीक है, अब 19वां क्वेश्चन है कि सिंगल ग्रेन, 19वां का क्वेश्चन क्या है कि सिंगल ग्रेन में है ना ग्रेविटी प्लस सैंड, सिंगल ग्रेन में ग्रेविटी प्लस सैंड दोनों होंगे, लेकिन ग्रेविटी फोर्स ज़्यादा ही डोमिनेट है। सिंगल ग्रेन मतलब क्या हुआ कि ग्रेविटी प्लस सैंड है। ठीक है, सिंगल मतलब ग्रेवल प्लस सैंड को हम बोलते हैं सिंगल ग्रेन, इसमें ग्रेविटी फोर्स ज़्यादा होता है। ठीक है, क्योंकि बड़े बड़े साइज होते हैं तो ग्रेविटी फोर्स एक्ट करेगा। कोर्स ग्रेन में क्या होता है, कैन टेक मोर लोड, थी ज़्यादा लोड ले सकता है। ठीक है, रिमोल्डेड में क्या होता है, डिस्पर्स स्ट्रक्चर बनेगा। ठीक है, डिस्पर्स स्ट्रक्चर बनेगा। ठीक है, तो रिमोल्डेड में क्या होगा, डिस्पर्स स्ट्रक्चर बनेगा। अब इसके बाद इसमें काम की बात है, या तो फेस टू फेस हो या फिर एच टू एच हो। रिमोल्डेड मतलब डिस्पर्स क्यों होगा, मतलब क्या है कि फेस टू फेस या फिर एच टू एच। ठीक है, हनीकॉम मतलब क्या, फाइन सैंड या फिर सिल्ट, और इसमें क्या होता है, ग्रेविटेशनल और सरफेस इलेक्ट्रिक फोर्स दोनों वैलिड होता है। सिंगल ग्रेड में ग्रेवल और सैंड होता था, उसमें सिर्फ ग्रेविटी होता था। हनीकॉम में फाइन सैंड और सिल्ट होगा, और ये ग्रेविटी और सरफेस इलेक्ट्रिकल चार्ज दोनों होगा। ठीक है, फ्लोकुलेटर में तो क्या है, फ्लोकुलेटर में तो क्या सिर्फ सरफेस इलेक्ट्रिकल चार्ज में डोमिनेट होगा। ठीक है, तो ये काम की थी। ठीक है, अब 20वां जाइए। 20वां में कॉन्सेप्ट में ये है तुमको, 20वां वही मैंने समझाई थी तुमको, कौन कौन सा फोर्स डोमिनेट होता है। ठीक है, सिंगल ग्रेड में ग्रेविटी होगा, हनी कम में तुमको ग्रेविटेशनल सरफेस इलेक्ट्रिकल होगा, फ्लोकुलेटर में सिर्फ इलेक्ट्रिकल होगा। ठीक है, ये मैंने बता चुका हूँ। ठीक है,
अब सीधा जब तुम 21वां हो गया, 21वां पता नहीं क्या है बट ये है इसका आंसर, तो देख लो ठीक है। 22वां में कॉन्सेप्ट ये है, 22वां में कि हॉरिजॉन्टल एप्रोन मतलब फ्रॉड नंबर 1.7 से 2.5। हॉरिजॉन्टल देखो यूएसबीआर सिल्टिंग बेसिन के लिए क्या होता है, यूएसबीआर सिल्टिंग बेसिन के लिए क्या होता है कि तुमको हॉरिजॉन्टल एप्रोन के लिए फ्रॉड नंबर 1.7 से 2.5 होता है, टाइप 1 सेटलिंग के लिए फ्रॉड नंबर 2.5 से 4.5, टाइप 2 के लिए फ्रॉड नंबर 4.5 से ज़्यादा बट क्यू 15 से कम, टाइप 3 के लिए फ्रॉड नंबर 4.5 से ज़्यादा बट क्यू 15 से ज़्यादा। चार केसेस 1.7 से 2.5, 2.5 से 4.5 और 4.5 से ज़्यादा में दो केसेस, या तो क्यू लेस देन 15 या क्यू मोर देन 15। तो ये हो गया तुम्हारा खत्म, ठीक है। अब 23वां क्या, शूट शूट स्पिलवे। शूट स्पिल में क्या होता है कि सेपरेट अवे फ्रॉम मेन वैली, सेपरेट अवे फ्रॉम मेन वैली, एक्सपेंसिव जॉइंट्स आर देयर। ये मेन वैली से दूर होता है और एक्सपेंसिव जॉइंट्स इसमें होते हैं, ठीक है। हाई स्लोप एंड मेंटेन सुपर क्रिटिकल फ्लो, हाई स्लोप होता है और सुपर क्रिटिकल फ्लो ही होता है, ठीक है। टू अवॉइड अनस्टेबल फ्लो, इसमें अनस्टेबल फ्लो को अवॉइड करते हैं, ठीक है। फिर से बोला, शूट स्पिलवे मेन वैली से दूर रखते हैं, एक्सपेंसिव जॉइंट जो प्रेजेंट होता है, हाई स्लोप और सुपर क्रिटिकल फ्लो, हाई स्लोप और सुपर क्रिटिकल फ्लो, बट इसमें अनस्टेबल फ्लो को हम अवॉइड करते हैं, ठीक है। अब सीधा जी 24वें क्वेश्चन क्या है कि डिटर्मिनेशन ऑफ स्पिलो कैपेसिटी, इनफ्लो हाइड्रोग्राफ, रिजर्वर कैप कर्व, कैपेसिटी कर्व और डिस्चार्ज कर्व, तीनों का यूज़ करते हैं। इनफ्लो हाइड्रोग्राफ, रिजर्वर कैपेसिटी कर्व और डिस्चार्ज कर्व, ठीक है, तीनों का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब 25वां में काम क्या है, 25वां का काम क्या है कि स्पिलवे के लिए क्या है, स्पिलवे में सब में एनर्जी डिसिपेटर होना चाहिए, नीड एनर्जी डिसिपेटर डाउनस्ट्रीम में एनर्जी डिसिपेटर होना चाहिए, डिस्पोज फ्लड अबव मैक्सिमम पूल लेवल, ठीक है। मैक्सिमम पूल लेवल, नॉर्मल पूल सॉरी, डिस्पोज फ्लड अबव मैक्सिमम नॉर्मल पूल लेवल, और नॉर्मल पूल लेवल से ऊपर का फ्लड उसको निकाल देगा, फिर मैक्सिमम रिजर्वर लेवल से अलग होगा। दो तरह के फ्लड निकालते हैं, या तो नॉर्मल पूल लेवल से ऊपर होना चाहिए, फिर मैक्सिमम रिजर्वर से होना चाहिए, ठीक है। अब क्वेश्चन अगला रिलीफ वॉल, रिलीफ वॉल आएगा क्वेश्चन नंबर 18 में। रिलीफ वॉल ना जो डाउनस्ट्रीम में रिलीफ वॉल होता है, ठीक है, बिलो लेवल, डाउनस्ट्रीम और बिलो लेवल, डाउनस्ट्रीम और बिलो लेवल क्या हो जाएगा तुमको, रिलीफ वॉल, ठीक है। 29 2D एनालिसिस ऑफ ग्रेविटी, 29 में क्या है कि 2D एनालिसिस ऑफ ग्रेविटी डैम, लो लोड ट्रांसफर बीम एक्शन, इसमें बीम एक्शन नहीं होता, ठीक है। कैंटिलीवर एक्शन हो सकता है, बीम एक्शन नहीं होता, ठीक है, बीम एक्शन नहीं होता, ठीक है, नो लोड ट्रांसफर बीम एक्शन। अब इसमें फाउंडेशन और डैम दोनों सिंगल यूनिट की तरह बिहेव करते हैं, मतलब क्या है, मूवमेंट तो होगा ही नहीं, ठीक है, तो इसका आंसर देख लो बी, ठीक है। अब अगला देखो, तीसवा में क्या है, लोड, तीसरा में है बेड लोड। बेड लोड में क्या होता है, सेडिमेंट इस सस्पेंशन में होता है और ओकेजनल जंप, सेडिमेंट बेड लोड में क्या होता है, सेडिमेंट सस्पेंशन में होता है और ओकेजनल जंप होता है, ठीक है। अब आ जाए 32 पे, 32 में क्या है कि सेचुरेशन कैपेसिटी, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, सेचुरेशन कैपेसिटी पे सॉइल मॉइस्चर टेंशन मिनिमम होगा, ठीक है। फिर से बोलो, सेचुरेशन कैपेसिटी पे सॉइल मॉइस्चर टेंशन मिनिमम होगा, फील्ड कैपेसिटी पे रिटेंशन हेल्ड बाई ग्रेविटी। फील्ड कैपेसिटी को हम स्पेसिफिक रिटेंशन बोलते हैं, और वहाँ पे वाटर ग्रेविटी के द्वारा मेंटेन रहेगा। फिर से बोलते हैं, सॉइल कैपेसिटी पे सॉइल मॉइस्चर टेंशन मिनिमम होगा, फील्ड कैपेसिटी को हम स्पेसिफिक रिटेंशन बोलते हैं, और उसमें वाटर हेल्ड होता है ग्रेविटेशन की वजह से, ठीक है। सॉइल मॉइस्चर टेंशन PWP पे 7 से 32 एटम, सॉइल मॉइस्चर टेंशन PWP पे 7 से 32 एटमोसफेयर होता है, सेचुरेशन कैपेसिटी पे मिनिमम होता है, ठीक है। PWP पे 7 से 32 एटमोसफेयर होता है, सेचुरेशन में मिनिमम होता है, ठीक है। अब 33वां कॉन्सेप्ट क्या है, सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस। ये सॉइल मॉइस्चर टेंशन प्लस एस्मोटिक प्रेशर दोनों का सम, सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस क्या होता है, सॉइल मॉइस्चर टेंशन प्लस एस्मोटिक प्रेशर दोनों का सम है, ठीक है। अब 34वां का काम क्या है, हिग्रोग्राफी, डेट कैन बी रिमूव। हिग्रोग्राफी क्या होता है, जिसको रिमूव नहीं कर सकते हैं, जो एकदम चिपक नहीं तो वो होगा हिग्रोग्राफी, ठीक है। 35 में क्या है, PW परमानेंट वेल्डिंग पॉइंट के बाद क्या है कि दोबारा रिगेन नहीं कर सकता जिंदगी, ठीक है, लाइफ खत्म। तो परमानेंट वेल्डिंग पॉइंट से नीचे जाने पे पानी का वो लाइफ खत्म, ठीक है। अब 36वां में क्या, स्ट्रिप या फिर कन्फाइनमेंट। इसमें क्या होता है, 10 से 20 मीटर वाइड हम यूज़ करते हैं बॉर्डर फ्लडिंग मटेरियल को, स्पीड और स्ट्रिप और कन्फाइनमेंट, और 10 से 15 मीटर वाइड के अब तुमने बनाया बॉर्डर, उसको बोलते हैं बॉर्डर फ्लड मेथड। बॉर्डर फ्लड मेथड में क्या होता है, बॉर्डर फ्लड मेथड में क्या होता है, तुमको स्ट्रिप और कन्फाइनमेंट का यूज़ करते हैं 10 से 20 मीटर वाइड, ठीक है। अब 37वां करना नहीं है, 38वां का आंसर हो जाएगा सारा, ठीक है। 38वां का आंसर हो जाएगा सारा, एक्वाडेक्ट, 38वां आंसर हो जाएगा सारा, ठीक है। अब 29वां देखो, 39वां में एक ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। जहाँ डी है ना, जहाँ डी है उसमें सी ऊपर होगा, ठीक है। डक्ट वाले में कैनेज ऊपर होता है, एक्वाडक्ट रो हो गया, ठीक है। डी वाले में कैनल ऊपर होगा, ठीक है। इनलेट में क्या होता है, बराबर पे होगा, और साइफन में क्या होगा, उल्टा, डी बराबर देन वो, ठीक है। फिर से बोलो, जहाँ डी है, डी में सी ऊपर होगा, एक्वाडक्ट वाले में कैनल ऊपर होगा ड्रेनर से, ठीक है। इनलेट में सेम होगा, अब साइफन में तुम्हें पता ही क्या जो बचा वो उल्टा, ठीक है। अब 40 का कॉन्सेप्ट क्या है, 40 में देख,
बेंड जो है ना सोशलिस्ट होता है, बेंड ये स्कोरिंग कहाँ होता है, कॉनकेव पे स्कोरिंग करेगा, कॉन्वेक्स पे सिल्टिंग करेगा। इसको इनकमिंग और आउटगोइंग की इनर और आउटर के भी टर्म में देख सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो इसमें ये कि स्कोरिंग कॉनकेव पे करेगा, सिल्टिंग कन्वेक्स पे करेगा, ठीक है। स्कोरिंग देखिए कॉनकेव में दो सी है ना, कॉनकेव में दो सी मतलब वहाँ स्कोरिंग करेगा, ठीक है। सिल्ट कॉन्वेक्स में एक ही इसलिए वहाँ सिल्टिंग करेगा। फिर से बोल रहा हूँ, कॉनकेव में स्कोरिंग, कॉन्वेक्स पे सिल्टिंग। फ्लैश फ्लड पता है जो अचानक से आता है उसको बोलते हैं फ्लैश फ्लड, ठीक है। 41वां का ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है, देख लो। 41वां फार्मूला इंपॉर्टेंट है, वहाँ पुट कर देना 3k माइनस 2g 6k प्लस 2g और यहाँ पर फार्मूला पुट कर देना, ठीक है। अब इंजीनियरिंग स्ट्रेन, अब ये पता नहीं था मुझे, बट अभी मुझे पता है कि ट्रू स्ट्रेन क्या होता है, ln 1 प्लस साई, ठीक है, ln 1 प्लस साई, ठीक है। तो ये होगा तुमको ट्रू स्ट्रेन का निकालने का फॉर्मूला, ln 1 प्लस साई, ठीक है। अब इसमें कॉन्सेप्ट यह है 43 में पहली चीज़ ये है कि फैटिग मतलब होता है रिवर्सल, फैटिग या फिर इंडोरेंस मतलब होता है कि रिवर्सल, ठीक है। रिवर्सल मतलब सर्कलिंग हो, ठीक है। अब इंडोरेंस लिमिट क्या होता है, हाफ होता है अल्टीमेट स्ट्रेस का, ठीक है। यील्ड थ्योरी से भी तुम निकाल सकते हो, हाफ होता है इसका, ठीक है। अब इसके बाद आ जाइए सीधे आप क्वेश्चन नंबर 44 में, हाँ 45 में अच्छा क्वेश्चन है, पता ही तुमको। कपल बीच में लगा तो एम बी माइनस एम बी वाला फॉर्मूला लगेगा नहीं, ये लगेगा नहीं। बिल्डिंग मोमेंट कहाँ चेंज होगा, जहाँ पे कंपनसेटेड लोड होगा, ये भी सही बात है, ठीक है। हाँ, कपल स्टेयर फोर्स तो चेंज करेगा नहीं बीच में डालने से, ठीक है। तो ये पता हो गया, 45 तुमको हो गया। अब इसके बाद आ जाइए तुम अगला क्वेश्चन पे 47 ये कौन सा क्वेश्चन था, ये आईएलटी का क्वेश्चन था ये तो। अच्छा, इस क्वेश्चन में याद हो कि इसमें क्वेश्चन पूछा गया बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, ठीक है। तूने जो किया वो भी सही है, बट वो आईएलटी के लिए, ठीक है। सॉरी, वो डिफॉर्मेशन के लिए तुमने निकाला, वो बाई ई करते। बेंडिंग मोमेंट डायग्राम पूछा, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के लिए वो सही, उनका जो इन्होंने सीधे रखा वही सही होगा, ठीक है। जो तुमने किया वो डिफॉर्मेशन के लिए होगा, डिवाइड बाई ई तुमने किया है, ठीक है। होता ना बेंडिंग मोमेंट डिवाइड बाई ई, इसलिए तुम्हारा सही है, डिफॉर्मेशन के लिए, बट इस क्वेश्चन में गलत है, ठीक है। अब 47 का कॉन्सेप्ट क्या है, जिस पॉइंट पे लग रहा हो वहाँ पे एम एल थीटा क्या होता है, ml/3 जिस पॉइंट पे लग रहा हो वहाँ पे थीटा होता है ml/3 और दूसरे पॉइंट पे क्या होगा ml/6 फिर से बोल रहा हूँ, थीटा ए की वजह से होगा, थीटा ए क्या होगा MA L/3 या फिर MB L/6, ठीक है। MA L/3 उसी पॉइंट पे, MB L/6 दूसरे पॉइंट पे, ठीक है। अब 48वां क्या, प्योर शेयर मतलब क्या समझता है, कांस्टेंट शेयर मतलब क्या, इक्वल एंड अपोजिट इन नेचर, ठीक है। प्योर शेयर मतलब कहता है कि कांस्टेंट शेयर, याद रखना, ठीक है। अब 49 का एक्सप्लेनेशन मैं नहीं बता सकता अभी तुमको, ठीक है। अब आ जाओ सीधे 51 पे। 51 में देख 51 में तो चुतिया है, ठीक है। 51 में ये देखो कि ब्रिटल के लिए सिर्फ और सिर्फ रैंकाइन यूज़ करते हैं। रैंकाइन मतलब क्या, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस की बात कर रहे हैं। ब्रिटल के लिए हम रैंकाइन यूज़ करते हैं, ब्रिटल के लिए हमेशा रैंकाइन यूज़ करेंगे। रैंकाइन मतलब क्या, प्रिंसिपल स्ट्रेस, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, ठीक है। हिग्स थ्योरी क्या है कि रिकवरेबल इलास्टिक लिमिट होगा। हिग्स थ्योरी का रिकवरेबल इलास्टिक लिमिट यूज़ करेंगे, और इसमें हिग्स थ्योरी में पहली चीज़ है कि रिकवरेबल इलास्टिक लिमिट तक यूज़ करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या होता है कि इलास्टिक इलिप्स दैट मेड 45 डिग्री टू हॉरिजॉन्टल, ठीक है। पहला क्या बोले हिग्स थ्योरी, पहला क्या है कि रिकवरेबल इलास्टिक लिमिट तक होता है। दूसरा क्या है, इलिप्स दैट मेड 45 डिग्री टू हॉरिजॉन, इलिप्स का यूज़ करते हैं जो कि 45 डिग्री हॉरिजॉन से बना रहा हो, ठीक है, 60 नहीं, ठीक है। तो ये 51 हो गया तुम्हारा, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लो तुमको, ठीक है, नहीं दिया हुआ, ठीक है। अगला देखो, अगला मैं तुमको ये है 52 में भी इन्होंने जो दे रखा है वो देख लो, एक्सटेंसिव मोर सर्किल। अच्छा, मोर सर्किल ऑफ एक्सप्लेनेशन फॉर मोर सीएस सर्किल ऑफ हाफ ऑफ यील्ड स्ट्रेस इन्होंने दे रखा है, FY/2 जो भी होगा इनका डी, सब गलत इनके हिसाब से, ठीक है। 53 में कॉन्सेप्ट वही था, मैं बता चुका है। हिग्स थ्योरी मतलब क्या होता है, हिग्स थ्योरी मतलब क्या है, जो हिग्स थ्योरी में हम क्या करते हैं, इलिप्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। हिग्स थ्योरी में इलिप्स का यूज़ करते हैं, जिसमें रिकवरेबल लास्टिक लिमिट तक यूज़ होता है, और उसमें इलिप्स यूज़ करते हैं जो कि 45 डिग्री हॉरिजॉन तक बनाता है, ठीक है। 54 में कि जीरो शेयर फोर्स होगा ना, तो मतलब ये साइड में जो शेयर स्ट्रेस लग रहा है वो नहीं होगा, ठीक है, बट मतलब ये दोनों होंगे, ठीक है। तो ये देख लेना, ठीक है। बीच में जीरो है ना, तो वो देख लेना, ठीक है। अब 55 का कॉन्सेप्ट इसमें है नहीं। 56 देखो, मैक्सिमम परमिसिबल इंसेंट्रिसिटी, देख परमिसिबल इंसेंट्रिसिटी के लिए दो मेथड होते हैं। अगर तूने इस क्वेश्चन में क्या देगा, इस क्वेश्चन में आंसर देगा सी, ठीक है। अगर सर्कुलर का पूछ रहे मैक्सिमम सेंटर परमिसिबल इंसेंट्रिसिटी निकाल के 2 मिनट, अगर सर्कुलर का पूछ रहा तो D/4 यानी कि करंट आया, ठीक है, मतलब क्वार्टर रूल बोल दो, ठीक है। फिर से बोलो, ध्यान से सुन, और ये इंपॉर्टेंट बहुत बार आ चुका है। सर्कुलर कॉलम के लिए मैक्सिमम मिडिल क्वार्टर रूल यूज करेंगे यानी कि D/4, ठीक है। और अगर यहाँ रेक्टेंगल तो D/3 रूल, याद है। फिर से बोल रहा हूँ, सर्कुलर के लिए D/4 और रेक्टेंगल के लिए D/3, तो ये दो चीज़ तुम काम, तो यहाँ सर्कुलर तो यहाँ D/4 या फिर कर्न डाया इसको बोलते हो। अब देख क्वेश्चन क्या है कि इसको यहाँ इनको क्या चाहिए, इनको ट्विस्टिंग चाहिए, मतलब शेयर सेंटर से पास ना कर। शेयर सेंटर से पास होने पर ट्विस्टिंग या फिर टॉर्जन नहीं होता, ठीक है। ट्विस्टिंग या फिर टॉर्जन नहीं, तो शेयर सेंटर से